Welcome dear students and friends to this channel. So today's topic is bee trees, and in previous lectures I discussed binary search tree and balanced binary search trees, that is ABL trees. So those who want to learn the basic stuffs of trees and BST and ABL trees, they can refer previous videos. So let us start. So bee trees. So first of all, multi-weight trees, or in short it is also called as MBT trees. So what are MBT trees or multi-weight trees? As an example, suppose this is the root node, and root node mein kuch keys insert ki hui hai, jaise for example ki, ki plus 1, ki plus 2 and so on, so kj tak, and there are several childs, okay, like this. So this tree is somewhat different, like this, okay, and like this and like this, okay. So isme kya hai ki aapka node hai, and the node is having multiple keys, for example ki, ki plus 1, these are actual values, hai na, some sort of values, and ki plus 2 and up to so on so kj. So property kya hai, jaise ye childs hai, iske childrens hai, ka, kb, kc and up to kf. तो property is this, कि जैसे ये ki की है, तो इसके पहले जो भी ये first की है यहाँ पे note पे, तो इसके पहले जो भी children होगा, है ना, left side में, so वो क्या होगा, उसकी value less than or equal to होगी ki के, ठीक है, original की के. जैसे for an example next लेते हैं, इन दोनों के बीच में ki और ki plus 1 के बीच में जो child जा रहा है, तो वो सारी keys जितनी भी है वहां पे, उनकी values क्या होगी, ki से greater than or equal to, means in between होगी ki और ki plus 1 के, okay. Similarly तो like this, है ना, so like this, and similarly अगर हम ki kj minus 1 और kj के बीच की बात करें, for example ke, तो ke की जो value है वो किस किस के in between होगी, kj minus 1 and kj के, तो like this, okay. And this is about kf, so this is about kf. तो kf का किस तरीके से होगा, कि kf आपका जो होगा, that is in between what, this is not kf, basically this is kf, okay, this is kf here, this, so kf की value kj minus 1 और kj के in between होगी, okay. So maybe it may be equal or in between also. तो ultimately we can say like k, और इसमें जो original node है उसमें keys किस order में होंगी, कि जो values है वो less than or equal के relation follow होगा, means ki is less than ki plus 1, less than ki plus 2, like this. So this is the order. तो इस तरीके का अगर कोई tree है, so that particular tree is known as what, multi-way trees or MBA trees. Why it is called MBA? So MBA means M, what, M number of keys are there, okay, or we can say properties, we will discuss later on. So the overall time complexity, so in that fashion is going to be log, what, log m, okay, in case of MBA tree, log m base 2, like this, okay. So this I will discuss later on. So one of the MBA search tree is what, B tree. One of the MBA search tree is B tree. So now have a look, what is B tree. So B tree is what, B tree, it is one of the BST, binary search tree. Binary search tree में हम जानते हैं कि root node जो होता है वो greater than or equal to होता है, किससे, greater than होता है left child से और left subtree से at each and every node, and जो और root node जो है वो less than equal to होगा किससे, right subtree से और right child से. So for example BST property, what, BST property is like this, कि for example this is 15, so this is always, left child is always less than that, means say for example 10 and this is for example 18, so this property is following, that means the BST property is there. So but B tree is what, it is one of the BST, but with minimum, how many children, 2 children, minimum number of children are always 2, 2 से कम children नहीं होंगे, ठीक है, 2 से ज्यादा हो सकते हैं, तो वो हम देखते हैं क्या होते हैं 2 से ज्यादा. तो ये पहली property हुई, ठीक है, first. Second है, all leaf nodes should be in the same level. So that property is called as what, balanced property. So what is balanced property?
कि सारे के सारे लीफ नोड सेम लेवल पे होंगे, मीन्स करंट लेवल कंप्लीटली फिल होगा, ऐसा नहीं होगा कि उस लेवल पे कोई एलिमेंट जो है छूटा हुआ हो। ठीक है, तो आई विल डिस्कस दिस ऑल्सो, डोंट वरी। एंड देर इज वन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी वाई इट इज एम ऑर्डर। सो इफ एम इज द ऑर्डर ऑफ बी ट्री, तो अगर एम ऑर्डर है बी ट्री का, तो वॉट विल हैपन, ऑल नोड्स अदर देन रूट शुड कंटेन एम बाई टू। सो दिस इज बेसिकली रिटन हियर रॉन्ग, एम बाई टू, दिस एम बाई टू। सो दिस इज वॉट, ये क्या है यहां पे, दिस इज कॉल्ड सीलिंग, है ना, दिस इज कॉल्ड सीलिंग फंक्शन, सीलिंग फंक्शन। सो वॉट इज सीलिंग फंक्शन, सीलिंग फंक्शन मीन्स अगर आप इस तरीके से फॉर एग्जाम्पल 5/2 करेंगे तो रिजल्ट आएगा इसका 2.5, बट सीलिंग मीन्स मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम इंटीजर वैल्यू क्या होगी इसकी, 3। सो दैट विल रिटर्न व्हाट, 3। एंड वन मोर फंक्शन इज कॉल्ड फ्लोर फंक्शन। सो फ्लोर फंक्शन विल गिव्स यू है ना वैल्यू लेस देन दैट पर्टिकुलर इंटीजर। सो ऑल नोड्स अदर देन रूट शुड कंटेन व्हाट, m बाई टू चिल्ड्रन एंड मैक्सिमम मिनिमम एंड m बाई टू माइनस वन मिनिमम। सो मिनिमम हाउ मेनी, मिनिमम इज m बाई टू माइनस वन। तो मिनिमम प्रॉपर्टी कब रिक्वायर्ड होगी, जब डिलीशन के टाइम पे, ठीक है, और इंसर्शन के टाइम पे क्या होगी हमारी, मैक्सिमम। तो मैक्सिमम क्या हो सकता है, ऑल नोड शुड कंटेन m चिल्ड्रन और m माइनस वन कीज। m चिल्ड्रन हो सकते हैं हर एक नोड में मैक्सिमम, और m माइनस वन क्या हो सकती है, कीज हो सकती है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ चिल्ड्रन जब भी दिए हैं, तो वो मैक्सिमम नंबर ऑफ चिल्ड्रन देने का मतलब क्या है कि उसका ऑर्डर अगर दिया है, डिग्री या फैन आउट, ऑल दीज आर सेम थिंग, ऑर्डर, डिग्री या फैन आउट। तो इससे हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ चिल्ड्रन क्या होंगे और मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज क्या होंगे इन अ पर्टिकुलर ट्री। ओके, सो डोंट वरी, ऑल द स्टेप्स और ऑल द दिस थ्योरेटिकल पार्ट विल बी क्लियर टू यू। सो जस्ट सी नेक्स्ट हाउ आई एम डूइंग। सो फॉर एग्जाम्पल, सपोज दीज आर द कीज 5, 10, 12, 13, 14, 1, 2, 3, and 4. Okay, and degree is given what? 5. So degree means m is given. तो degree से हम क्या infer कर सकते हैं? Firstly, degree से हम ये infer कर सकते हैं कि maximum, what? Maximum के केस में maximum nodes कितने होंगे या maximum child कितने होंगे? Maximum children हो सकते हैं इसके m, m means 5 children हो सकते हैं, ठीक है। और कीज कितनी हो सकती है, मैक्सिमम कीज, तो कीज हमारी होंगी, कीज होंगी m माइनस वन, तो कीज होंगी m माइनस वन, m माइनस वन मीन्स 4। सो दिस इज वॉट m एंड दिस इज वॉट m माइनस वन। तो यही अभी हमने देखा कि ऑल नोड शुड कंटेन वॉट, m चिल्ड्रन मैक्सिमम एंड m माइनस कीज मैक्सिमम। सो मैक्सिमम क्यों, बिकॉज वी आर इंसर्टिंग। तो देखिए अब किस तरीके से ड्रॉ करेंगे हम। फर्स्टली हमें क्या इंसर्ट करना है, इंसर्ट 5। तो हमने यहाँ क्या किया, इंसर्ट 5 फर्स्ट, ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, इंसर्ट 5। तो 5 इंसर्ट किया यहाँ पे, तो नो प्रॉब्लम एट ऑल, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर 10 इंसर्ट किया, तो 10 इसी में एडजस्ट हो सकता है, यस ऑफ कोर्स 10 इज ऑल्सो एडजस्टेबल, है ना। सो 10 इंसर्ट किया तो 10 साथ में हुआ, बट 5 के बाद आएगा 10, ठीक है, तो सेम नोट। नाउ आफ्टर दैट 12, सो 12 इंसर्ट करेंगे, सो 12 भी क्या आ सकता है, 12 भी साथ में आ सकता है यहाँ पे। तो जैसे 12 इंसर्ट किया आपने, तो यहाँ पे क्या आएगा, 5 है, 10 है एंड 12। ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, ओके, देन ओनली इट इज क्लियर, इट विल बी क्लियर टू यू। सो 5, 10 एंड 12। सो अभी मैक्सिमम कीज कितनी हो सकती है, 4 कीज हो सकती है ना, अकॉर्डिंग टू अवर प्रॉब्लम। तो 4 कीज हो सकती है, अभी 3 है, नो प्रॉब्लम एट ऑल। नेक्स्ट आया आपका 13, तो 13 जैसे ही आया, तो जब आप 13 इंसर्ट करेंगे, तो 13 जब आपने इंसर्ट किया, तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा 5, 10, 12 एंड 13। तो 13 जैसे इंसर्ट किया हमने, तो यहां पे 13 इंसर्ट हो गया, और नंबर ऑफ कीज कितनी है इसमें, नंबर ऑफ कीज हो गई 4। तो बिकॉज 4 कीज कैन बी है ना एडजस्टेबल अकॉर्डिंग टू अवर प्रॉब्लम, तो 4 की एडजस्ट हो सकती है। सो नाउ इट इज ओके नोट, है ना। बट नेक्स्ट टाइम वॉट विल बी इंसर्टेड, सो द नेक्स्ट एलिमेंट इंसर्टेड इज वॉट, 15। सो एज यू इंसर्ट 15 ओवर देयर, ऑब्जर्व वेरी केयरफुली व्हाट विल हैपन। तो जैसे ही आपने 15 यहाँ पे इंसर्ट किया, तो 15 कहाँ आएगा, 5, 10, 12, 13 एंड द लास्ट की इज व्हाट, 15। तो जैसे इस तरीके का 15 इंसर्शन हुआ,
तो ये नोड में क्या हो गया, नोड की आपकी मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज की प्रॉपर्टी वायलेट की, तो यहां क्या हुआ आपको नोड आपका ओवरफ्लो हुआ, सो दिस नोड गेट्स ओवरफ्लो, ओवरफ्लो हुआ तो इस केस में क्या होगा, इस नोड की स्प्लिटिंग की जाएगी, तो नोड स्प्लिटिंग की जाएगी, नोड स्प्लिटिंग, ओके, सो अगेन आई एम राइटिंग नोड स्प्लिटिंग, नोड स्प्लिटिंग की जाएगी, सो नोड स्प्लिटिंग करके क्या आपका यहां पे आएगा फाइनली, तो फाइनली यू विल गेट व्हाट, नोड स्प्लिटिंग होगा तो 12 बन जाएगा रूट नोड, और लेफ्ट चाइल्ड क्या बनेगा, लेफ्ट चाइल्ड विल बिकम व्हाट 5 एंड 10, एंड राइट चाइल्ड आपका क्या बनेगा 13 एंड 15, ओके, सो आई होप टिल हेयर है ना यू आर कंफर्टेबल. नाउ नेक्स्ट एलिमेंट इज व्हाट, नेक्स्ट एलिमेंट इंसर्टेड इज व्हाट 1, तो जैसे ही आपने 1 इंसर्ट किया तो 1 इंसर्शन के केस में क्या होगा, सो आई एम मूविंग टू नेक्स्ट, सो 1 इंसर्शन के केस में व्हाट विल हैपन, योर ट्री इज व्हाट, ट्री इज 12 and this side is 5 and 10 and this side is what 13 and 15, so it is 13 and 15, observe very carefully, you know, very interesting. Now what we are inserting next, we are inserting what 1, so as soon you insert 1, so 1 will come this side, so 1 will come this side, because root se start karenge 12 se less hai to is node mein adjust ho jayega aur isme 3 hai abhi koi problem nahi hai. ठीक है, नेक्स्ट एलिमेंट टू बी इंसर्टेड इज व्हाट 2, सो 2 आप इंसर्ट करेंगे यहाँ पे, ऑब्जर्व केयरफुली, सो 2 भी किसी नोड में आएगा, इस नोड में ही आएगा, सेम नोड में, है ना, तो व्हाट विल हैपन इन दैट केस, 12 एंड 1 2 5 एंड 10 लाइक दिस, ओके, सो लाइक दिस ओनली, 1 2 5 एंड 10 एंड इन राइट नोड व्हाट 13 and 15, ओके, सो अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, why? Because maximum number of keys कितनी हो सकती है 4, तो अभी 4 है. Next element insert करना है क्या है, what is that 3, so 3 will be inserted next, so next जैसे ही आप 3 insert करेंगे, so there is some problem, so what will be, let me see, so 3, तो 3 जैसे ही आप insert करेंगे, तो यहाँ 12 है यहाँ पे, और यहाँ क्या हो जाएगा, this node will become 1 2 3 5 एंड 10, तो ये नोड इस तरीके से हो जाएगा, और राइट नोड आपका क्या है 13 एंड 15, तो यहां इस नोड पे क्या हुआ, इस नोड पे हो गया ओवरफ्लो, ओके, तो इस नोड पे क्या हुआ ओवरफ्लो, ओवरफ्लो हुआ तो आप क्या करेंगे यहां पे स्प्लिटिंग करेंगे, स्प्लिटिंग, नोड स्प्लिटिंग, तो नोड स्प्लिटिंग करेंगे तो ये जो 3 है ये क्या बन जाएगा, रूट पे एडजस्ट हो जाएगा, so now it will become 3 and 12 and left side will be 1 and 2 and in between 3 और 12 के बीच में क्या values आ सकती हैं, so it is 5 and 10, node splitting हुई 5 and 10, और 13 के right side में क्या आएगा 12 के right side में 13 and 15, okay, so I think up till here it is clear to you, ओके, नोड स्प्लिटिंग हुआ, नाउ व्हाट विल बी द नेक्स्ट एलिमेंट, सो नेक्स्ट एलिमेंट इज व्हाट 4, तो जब आप 4 इंसर्ट करेंगे तो 4 कहां एडजस्ट होगा, 4 विल बी एडजस्टेड, सो आफ्टर दैट वी आर इंसर्टिंग व्हाट 4, सो जब आप 4 इंसर्ट करेंगे तो स्टार्ट कहां से करेंगे, रूट नोड से, तो 3 और 12 के बीच में है तो आप बीच में आएंगे, और बीच वाले नोड पे आपको क्या मिला 5 और 10, तो यहां 4 इंसर्ट कर सकते हैं, सो 4 5 एंड 10, एंड लेफ्ट साइड में क्या है वॉट वैल्यूज आर 1 एंड 2, एंड द राइट चाइल्ड इज वॉट विद कीज 13 एंड 15, सो दिस इज द फाइनल आंसर. तो इसमें कुछ ऑब्जर्वेशन है, जैसे बैलेंस्ड प्रॉपर्टी फॉलो हो रहा है, ठीक है, तो अगर हम बात करें बैलेंस्ड प्रॉपर्टी क्या है कि ऑल द लीफ नोट्स आर ऑन सेम लेवल, लीफ नोट्स ओके आर ऑन सेम लेवल, ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, सो लीफ नोट्स आर ऑन सेम लेवल, ओके, एंड मैक्सिमम प्रॉपर्टी क्या है कि मैक्सिमम चिल्ड्रन डिग्री कितना दिया था हमारा, डिग्री दिया था 5, तो मैक्सिमम चिल्ड्रन कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम चिल्ड्रन हो सकते हैं 5, और मैक्सिमम आपकी
कीज कितनी हो सकती है किसी भी नोड में, दैट इज फोर। तो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मैक्सिमम कीज फोर है, तो हमारे किसी भी नोड में नंबर ऑफ कीज कितनी है, थ्री है, मैक्सिमम फोर भी हो सकती है पॉसिबल। और मैक्सिमम चिल्ड्रन कितने हो सकते हैं, फाइव। तो हमारे अभी फिलहाल इस केस में तो चिल्ड्रन कितने हैं रूट नोड के, थ्री हैं, फाइव भी हो सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर नोड के। सो दैट इज द रिक्वायर्ड सॉल्यूशन फॉर दिस क्वेश्चन। नाउ वी आर मूविंग एंड डूइंग वन मोर प्रॉब्लम, है ना, देन द कॉन्सेप्ट इज वेरी मच क्लियर टू यू। सो ऑब्जर्व वेरी वेरी केयरफुली अगेन, हेयर वन थिंग इज रिटन दैट डिग्री इज वॉट, डिग्री इज फाइव। तो डिग्री फाइव होने से मुझे एक चीज क्लियरिटी हुई कि मैक्सिमम नंबर ऑफ चिल्ड्रन मेरे कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ चिल्ड्रन इज वॉट, फाइव, एंड मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज हाउ मैनी, फाइव माइनस वन फोर। तो इंसर्शन का केस है, दैट्स वाई वी आर डीलिंग विद मैक्सिमम, अदरवाइज डिलीशन होता सो वी विल गो फॉर वॉट, मिनिमम प्रॉपर्टी। ओके सो फर्स्टली इंसर्ट, तो देखिए फाइव है ना, कीज कितनी हो सकती है, फोर। तो फाइव, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। तो ये फाइव कीज में इंसर्ट करता हूँ, तो यहां मैंने फाइव कीज इंसर्ट की, ऑब्जर्व वेरी वेरी केयरफुली। तो यहां इंसर्ट किया मैंने, इंसर्ट फाइव, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन। सो ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। सो सी व्हाट विल हैपन, फाइव, टेन, ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। सो ट्वेल्व, थर्टीन एंड फोर्टीन। ओके, तो आफ्टर दैट क्या होगा, जैसे ही पांच नोट्स इसमें, इस नोट में पांच कीज हो गई, तो व्हाट विल हैपन इन दैट नोट, कि ये वॉयलेट कर रहा है कीज प्रॉपर्टी को। तो की कितनी होना चाहिए, फोर। तो एक यहाँ क्या हुआ आपका, यहाँ आपका हुआ ओवरफ्लो इस नोड पे, और ओवरफ्लो हुआ तो आपका क्या होगा, यहाँ नोड स्प्लिटिंग। सो नाउ हेयर नोड स्प्लिटिंग विल हैपन, नोड स्प्लिटिंग। तो नोड स्प्लिटिंग जैसे होगा तो क्या बनेगा, 12 आपका बनेगा रूट नोड, लेफ्ट में बनेगा 5 कॉमा 10, और राइट साइड में आपका आ जाएगा व्हाट, 13 एंड 14। ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, 13 एंड 14। नाउ नेक्स्ट टाइम व्हाट विल हैपन, कि 1 आ जाएगा, 1, 2 और 3। सो 1, 2 और 3 जब आएगा देन ओनली व्हाट प्रॉब्लम अकर्स, 1, 2 एंड 3। सो जैसे ही 1, 2, 3 आप इंसर्ट करेंगे, ऑब्जर्व हियर, आई एम इंसर्टिंग 1, 2, 3, इंसर्ट 1, 2 एंड 3। जब 1, 2 एंड 3 इंसर्ट करेंगे तो ये नोड है 12, यहाँ आ जाएगा आपका 1, 2, 3 और 5 एंड 10, ये आ गया। और राइट साइड में नोड क्या है, राइट साइड में नोड इज 13 एंड 14। नाउ ऑब्जर्व केयरफुली, तो यहाँ क्या प्रॉब्लम हुआ, अगेन अगेन व्हाट, ओवरफ्लो। ओवरफ्लो क्यों, यहाँ फाइव कीज हो गई, तो यहाँ क्या हुआ आपका, ओवरफ्लो। ओवरफ्लो हुआ तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे आपका होगा नोड स्प्लिट, नोड स्प्लिट करेंगे आप। तो नोड स्प्लिट करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री कहाँ चला जाएगा, रूट नोड पे एडजस्ट हो जाएगा। सो थ्री विल गो टू रूट नोड, सो थ्री कॉमा ट्वेल्व लाइक दिस। लेफ्ट चाइल्ड आपका क्या बनेगा, वन कॉमा टू, एंड थ्री और ट्वेल्व के बीच में क्या आएगा, इट विल बी फाइव एंड टेन। ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, एंड राइट साइड में आपका क्या आ जाएगा, इट इज ऑलरेडी थर्टीन एंड फोर्टीन। सो थर्टीन एंड फोर्टीन, तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बिकॉज थ्री चाइल्ड है, मैक्सिमम कितने चाइल्ड हो सकते हैं, फाइव, और कीज पे हम कॉन्सेंट्रेट कर ही रहे हैं, ठीक है। नाउ ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, सो नाउ नेक्स्ट व्हाट विल हैपन आफ्टर दैट, नाउ कीज विल कम इन ऑर्डर, फाइव, फोर। सो फोर, तो फोर जो आएगा वो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, फोर कहाँ आ जाएगा, फाइव के साथ, है ना, फोर आ जाएगा। देन ट्वेंटी आएगा तो ट्वेंटी में भी कोई इशू नहीं है। देन एटीन आएगा, एटीन में भी कोई इशू नहीं है। देन नाइनटीन, नाइनटीन के टाइम प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो नाउ आई एम इंसर्टिंग, सो इंसर्शन किस किस का हो रहा है, आई एम राइटिंग हियर इंसर्ट व्हाट आफ्टर थ्री, व्हाट, फोर, ट्वेंटी, एटीन एंड नाइनटीन, फोर, ट्वेंटी, एटीन एंड नाइनटीन। सो व्हाट विल हैपन इन दैट केस, कि यहाँ पे रूट नोड आपका क्या था, थ्री और ट्वेल्व के साथ था, लेफ्ट आपका क्या था, वन और टू था, नो प्रॉब्लम। थ्री और ट्वेल्व के बीच में क्या आएगा आपका, फोर आ जाएगा, फोर, फाइव, टेन। सो इट विल बी फोर, फाइव एंड टेन। और राइट साइड में क्या आएगा, राइट साइड में यहाँ प्रॉब्लम हो जाएगा, व्हाट विल हैपन,
थर्टीन फोर्टीन ऑलरेडी था और ये दो और आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, तीन, 20, 18 एंड 19, तो 13, 14, 18, 19, 20, 13, 14, 18, 19 एंड 20. सो ऑब्जर्व वेरी केयरफुली व्हाट विल हैपन इन दैट केस. नोड स्प्लिटिंग विल टेक प्लेस. सो व्हाट विल हैपन इन दैट केस, नोड स्प्लिटिंग. व्हाई? बिकॉज हेयर व्हाट, ओवरफ्लो, ओवरफ्लो. तो फिर इस केस में क्या होगा, इस केस में आपका नोड स्प्लिटिंग होगा, नोड स्प्लिटिंग. तो नोड स्प्लिटिंग होगा तो यहां से क्या ऊपर जाएगा, यहां से 18 जाएगा. ओके, 18 विल गो अपसाइड, तो 18 यहां पे एडजस्ट हो जाएगा. सो नाउ दिस नोड विल बिकम 3, 12 एंड 18. सो ये कीज होंगी रूट नोड की आपकी. ओके, 3 का लेफ्ट क्या होगा आपका, 3 का लेफ्ट होगा आपका 1, 2, और 3 और 12 के बीच में आएगा 4, 5, 10. सो हियर 4, 5 एंड 10. ऑब्जर्व वेरी केयरफुली. एंड 12 एंड 18 के बीच में क्या आएगा आपका, सो इट विल बी 13 एंड 14. सो यहां आएगा 13 एंड 14, और आफ्टर 18 व्हाट, 19 एंड 20. सो इट इज 19 एंड 20. ओके, आई होप टिल हेयर नो प्रॉब्लम, है ना. बिकॉज अगर आप किसी भी पर्टिकुलर नोड में देखें तो कितनी कीज है, मैक्सिमम 3 कीज है ना, 4 भी हो सकती है, है ना, इट मे बी पॉसिबल, बट एज ऑफ नाउ 3 कीज है. और मैक्सिमम चिल्ड्रन कितने होना चाहिए, 5, तो अभी कितने हैं, 4. जब 5 होंगे तो फिर फर्दर हमें स्प्लिट करना पड़ेगा. नाउ कम टू नेक्स्ट. सो नेक्स्ट इज वॉट, नेक्स्ट 17. सो 17 कहाँ चला जाएगा, 17 आ जाएगा 13, 14 के साथ. सो नो प्रॉब्लम. नाउ आई एम इंसर्टिंग वॉट, इंसर्ट 17. ऑब्जर्व वेरी केयरफुली. एंड आफ्टर 17, सो 17 के बाद क्या है, 17 के बाद है हमारा 16. सो व्हाट इज 16, 16 भी वही आएगा. सो 13, 14, 16, 17. ओके, देन 15, 15 जब वहां आएगा देन द प्रॉब्लम विल अराइज. तो 17, 16 एंड 15. सो 17, 16 एंड 15. नाउ सी व्हाट विल हैपन, कि 3, 12, 18 ऑलरेडी था, 3, 12 एंड 18. सो इट इज ऑलरेडी देयर. लेफ्ट इज व्हाट, 1 एंड 2. सो लेफ्ट इज व्हाट, 1 एंड 2, एंड इन बिटवीन 3 एंड 12, 4, 5, 10. सो इट इज 4, 5, 10. ऑब्जर्व वेरी केयरफुली. एंड एट दिस पर्टिकुलर नोड व्हाट विल हैपन, बिटवीन 12 एंड 18. तो 12 और 18 के बीच में क्या था आपका, 13, 14 था. तो 13, 14, 15, 16, 17. ऑब्जर्व केयरफुली. तो यहां क्या हो जाएगा, यहां ये जो एलिमेंट्स इंसर्ट हुए हैं तो यहीं पे आएंगे, ठीक है. तो ये यहां पे क्या हो गया, हमारा ओवरफ्लो हुआ, ठीक है. और लास्ट में क्या था आपका, लास्ट में था 19 एंड 20. सो इट इज 19 एंड 20. नाउ ऑब्जर्व केयरफुली. सो व्हाट विल हैपन इन दैट केस, कि यहां पे क्या हुआ, हमारा ओवरफ्लो हुआ. तो ओवरफ्लो हुआ, तो ओवरफ्लो के केस में क्या हुआ, नोड स्प्लिटिंग. तो यहां क्या हुआ, दिस प्लेस ओवरफ्लो, ओवरफ्लो. तो यहां क्या होगा, हमारा नोड स्प्लिट किया जाएगा. सो नोड स्प्लिट, तो नोड स्प्लिट करेंगे तो यहां से क्या चला जाएगा, 15 ऊपर शिफ्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है. तो यहां क्या आ जाएगा, दिस प्लेस विल बिकम नाउ 3, 12, 15 एंड 18. 3, 12, 15 एंड 18. ऑब्जर्व वेरी केयरफुली. ओके, बिकॉज इफ यू मिस आउट देन यू विल नॉट गेट द एंटायर कॉन्सेप्ट. सो बिफोर 3 व्हाट, 1 एंड 2. सो हियर 1 एंड 2 इट इज देयर. एंड 3 एंड 12 के बीच में क्या है, इट इज 4, 5, 10. सो इट इज 4, 5, 10. इट इज ओके. एंड 12 एंड 15 इन बिटवीन 13 एंड 14. सो दिस विल बी 13 एंड 14.
And after 15 and in between 15 and 18, so 16 and 17 will be there. So 16 and 17 is there. And after 18, what? It is 19 and 20. Now observe again the properties. So maximum 5 children are allowed. So okay, 5 children are there. So they are allowed. And what? Maximum keys, maximum number of keys are what? 4. So if you check at any node, so maximum 4 keys are there. Minimum 2 or 3 keys, but maximum 4 keys. So it is okay. Now after 15, what we are supposed to insert? So after 15, 25, 23, 24. Observe very carefully. तो ये कहाँ जाएंगे तीनों elements? ये जाएंगे 1920 वाले node में, ठीक है? Because they are having higher values, है ना? Then 18, so they will move toward 1920 node. तो यहाँ क्या होगा यहाँ पे? तो again 3, 12, 15 and 18. So this is the node. And left side is what? Left side is going to be 1 and 2. In between is going to be 4, 5 and 10. Observe very carefully. So in between is what? 13 and 14. And 15 and 18 in between what? 16 and 17. And after 18, what will happen now at this place? So 19, 20 is already there. So 19 and 20. And after that, 23, 24 and 25. So 23, 24 and 25. So these values will be inserted. So what will happen? It is, you know, very much evident that this node is getting what? Overflow. Overflow. So what will happen in that case? Node splitting will done. So node splitting. So at this particular place, node splitting. Node split. So node splitting will happen. So what will happen in that case? Ki 23 jo hai na in between. So ye kahan chala jayega? Ye this will move to what? Upside. So what will happen in that case? Ki yeah, again I am drawing here only. So what will happen? 3, 12, 15, 18 and what? 23. तो ये अपसाइड मूव हुआ, तो यहां क्या रह जाएगा? लेफ्ट साइड इज सेम, सो इट इज 1 and 2. इन बिटवीन इज आल्सो सेम, सो इट इज 4, 5, 10 एंड 12 एंड 15. इन बिटवीन इज 13 एंड 14 एंड 15 एंड 18 इज व्हाट? 16 एंड 17. 16 एंड 17 एंड 23 के पहले क्या आ जाएगा? 19 एंड 20. सो 19 एंड 20 एंड आफ्टर 23 व्हाट? 24 एंड 25. सो 24 एंड 25. नाउ ऑब्जर्व व्हाट इज गोइंग ऑन, है ना, राइट नाउ. सो इफ यू ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, तो अगर देखें तो नंबर ऑफ कीज कितनी हो गई इस नोड में? 5 हो गई, बट 4 इज अलाउड. एंड ऑल्सो चिल्ड्रन इज व्हाट? 6. बट मैक्सिमम हाउ मेनी चिल्ड्रन आर अलाउड? 5 children are allowed according to our question. So basically this node is what? Overflow. So ye node mein kya hua? Ye, this node is now. Now this node is overflow. This node is overflow. Overflow hua hai, toh yahan kya hoga? Node splitting. So node splitting jab hoga iska, toh node splitting hoga, toh yahan 15 kya ban jayega humara? Root node. So now observe very carefully. So 15 is our new root node here. 15 is our new node. और left child क्या होगा उसका? Left child is what? 13, 3 and 12. And what about right child? So right child is what? 18 and 23. So it is 18 and 23. And left of what? 3 and 12. So 1, 2 and 4, 5, 10. So 1, 2, 1, 2 and here what? 4, 5, 10. 4, 5, 10. And in between 12 and 15.
So it is 13 and 14. So 13 and 14 is also there. 13 and 14. And between 15 and 18, is there something? 15 and 18. So 15 and 18, 16 and 17. Yes. So here 16 and 17. And 18 and 23 के बीच में क्या आएगा? 18 and 23 के बीच में 19, 20. And here what? 24 and 25. Now observe very carefully. So now everything is okay, है ना? तो देखें अगर observe करें तो root will have what? Two children. So it is having two children. Maximum है ना? एंड हर एक नोड में मैक्सिमम फोर कीज हो सकती हैं, तो फिलहाल अभी थ्री कीज हैं और टू कीज हैं, सो नो प्रॉब्लम. ठीक है, और इसके अलावा मैक्सिमम चिल्ड्रन कितने हो सकते हैं किसी भी नोड के? फाइव. सो नाउ थ्री, नो प्रॉब्लम. नाउ व्हाट विल बी द नेक्स्ट एलिमेंट टू बी इंसर्टेड? नेक्स्ट एलिमेंट इज 22. सो 22 कहाँ जाएगा? 22 यहाँ पे आ जाएगा. ठीक है, 20 के यहाँ पे, है ना? तो 22, देन इट इज रिटन टू टाइम्स, लीव दिस. 22 21 22 21. सो 22 21 यही आ जाएंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल. ठीक है, और आफ्टर दैट व्हाट विल हैपन? 22 21 30 31. सो 30 31, नो प्रॉब्लम. एंड यहाँ लास्ट के दो में प्रॉब्लम आए. ओके, तो हम ये चार इंसर्ट करते हैं. 22 21, ऑब्जर्व केयरफुली, इंसर्ट 22 21 30 and 31. 22 21 30 and 31. यस, 22 21 30 and 31. तो ये कहाँ होंगे इंसर्शन? यहाँ पे आ जाएंगे. सो इट इज 21 22, और यहाँ क्या आ जाएगा आपका? दिस नोड विल बिकम 30 and 31. ओके, नाउ इट इज फाइन. तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना? बिकॉज फोर नोड्स हैं, फोर कीज हैं, नो प्रॉब्लम. नेक्स्ट क्या इंसर्ट करना है हमको? 28 and 29. ऑब्जर्व वेरी केयरफुली, 28 29. सो 28 कहाँ पे आएगा? यहाँ आएगा. तो जैसे ही आप 28 इंसर्ट करेंगे, तो फिर आप इसके बाद क्या करेंगे? 28 इंसर्ट करेंगे. सो इंसर्ट 28. तो 28 इंसर्ट करेंगे जब यहाँ पे, सो यहाँ क्या आ जाएगा? यहाँ 28 हुआ इंसर्ट, तो यहाँ नोड स्प्लिट होगा फिर, है ना? तो यहाँ जैसे ही आपने 28 इंसर्ट किया, तो ये क्या हुआ? ओवरफ्लो हुआ, तो ये स्प्लिटिंग होगी. ठीक है, और इसके बाद फिर 28 के बाद 29 फिर एडजस्ट हो जाएगा. ओके, तो नोड स्प्लिटिंग होगा यहाँ पे, नोड स्प्लिट. तो नोड स्प्लिटिंग हुआ, सो व्हाट विल हैपन? 15 इज हियर ओनली, 3 and 12, एंड हियर व्हाट? 18 and 23, और इसके साथ एक और क्या आ जाएगा? 28 आ जाएगा. ठीक है, नोड स्प्लिट हुआ ना यहाँ पे, तो ये 28 यहाँ पे अबव आ जाएगा. फिर 3 के पहले क्या आएगा? 1 and 2 1 and 2, एंड बिटवीन 3 and 12 व्हाट विल कम? 4 5 and 10. सो 4 5 and 10, सो दीज थ्री वैल्यूज, एंड 13 and 14. सो 13 and 14, एंड बिफोर 18 और 16 17. सो इट इज 16 and 17, एंड 18 and 23 इन बिटवीन 19 20 21 22. सो 19 20 21 22, लाइक दिस. एंड इन बिटवीन 24 25 24 and 25, एंड एट लास्ट व्हाट? It is 30 and 31. So this will be 30 and 31. Now the last value to be inserted is what? 29. So 29 goes at this node. Okay.
So if you insert what here, 29 insertion. So insert 29, last insert 29. So what will happen in that case? Ki 29 will be inserted over here. No problem at all. Okay, so this is our required solution. So if you observe carefully, so at this particular B tree is following all the properties. So what are those properties? So because M is what? M is 5. So maximum number of children are allowed. Maximum number of children, what? 5. And maximum number of keys are what? Keys are 4. So you can observe here, maximum number of keys are 4 at any node, maximum, hai na? Or maximum number of children are 5. So here 4 children only. So this is the required B tree. Now, one more, then we will move to next concept. So degree is 3. So what is the meaning of degree is 3? So the meaning is very simple. So degree is 3 means maximum children is simply what? 3. And maximum keys at any node is 3 minus 1 is 2. Now insert one by one. So let us see what will happen. So it is 3 keys are allowed maximum. So 5, 10, 12. So no problem at all. Hai na? And when you insert 13, so there is a problem. So what I am doing? Insert 5, 10, 12, 13 and 14. Okay. So what will happen? 5, 10, 12, 13 and 14. So jaise aap insert karenge, so this node is getting what? I think it is maximum children is maximum number of keys is what? Maximum keys are 2 only, na? So this will not happen in that. Okay, so what will happen? Jaise aap 3 elements insert karenge, so there is a problem. So problem ho jayega wahan pe, na? 5, 10 or 12 ke case mein hi problem ho jayega. So 5, 10 or 12. So jaise hi aapne 5, 10 or 12 kiya yahan pe, to ye note kya ho gaya? This note is what? This note is overflow. Why overflow? Because maximum number of keys are allowed are 2. So overflow hua to yahan kya hoga? Node splitting hogi. Node split. Node splitting. So node splitting hogi, to kya ho jayega for finally ye node? आपका रूट नोड चेंज हो जाएगा. रूट नोड विल बिकम नाउ 10 एंड 5 विल बी व्हाट? लेफ्ट एंड राइट इज व्हाट? राइट इज 12. ओके, नाउ व्हाट वी आर इंसर्टिंग नेक्स्ट? 13, 14. सो 13 विल कम विद दिस 12. ओके, एंड इफ यू इंसर्ट 13 एंड 14, सो नाउ चेक व्हाट विल हैपन. सो इंसर्ट 13 एंड 14. Insert 13 and 14. 13, 14 कहाँ जाएगा? 12 के साथ. So this will happen 5 and 12, 13 and 14. So what will happen in that case? So again here what? Overflow. So again क्या होगा यहाँ पे? Node split होगा. Node splitting. Observe very carefully. So what will happen? कि 13 का एडजस्ट हो जाएगा 10 के साथ. सो 10 कॉमा 13 लाइक दिस. 5 आपका यहाँ लेफ्ट है, 10 और 13 के बीच में आएगा 12 और 13 के बाद आ जाएगा यहाँ पे 14. ओके, सो मैक्सिमम चिल्ड्रन अलाउड इज व्हाट? 3. सो हियर 3 चिल्ड्रन मैक्सिमम एंड मैक्सिमम कीज आर व्हाट? 2. सो इट इज ओके, परफेक्टली ओके. Now next is what? Next is going to be, next is going to be what? Your 1. So it is 1, 2. Okay, so what will happen in case of 1 and 2? So 1 and 2 kahan aayenge? Ye 5 ke sath adjust honge. Okay, so as you insert 1 and 2, so I'm inserting here, insert 1 and 2, insert 1 and 2. So kya hoga yahan pe? 10, 13 as it is, 10, 13 as it is. 5 ke sath aa jayega 1, 2 and 5 and in between what? 12 and 14. So this is 12
and this is what 14. So again here what happened, this node is what overflow. तो क्या होगा यहां पे, नोड स्प्लिटिंग, नोड स्प्लिटिंग. तो नोड स्प्लिट होगा तो टू कहां जाएगा, ऊपर, है ना, तो टू ऊपर एडजस्ट होगा. सो फाइनली क्या होगा यहां पे, टू आ जाएगा और टेन आ जाएगा और थर्टीन आ जाएगा. ठीक है, तो टू टेन थर्टीन आने से क्या होगा, यहां पे वन आएगा एंड दिस प्लेस इज वॉट फाइव and this place is what 12 and this place is what 14. so again क्या होगा यहाँ पे, node split होगा फिर से. why? because this node is having what 3 keys. so again what overflow. तो overflow हुआ, तो overflow के केस में फिर क्या होगा, splitting, node splitting, node splitting, node splitting होगा. तो 10 आपका बनेगा what root node, left बनेगा आपका 2, राइट इज वॉट, राइट इज गोइंग टू बी 13 एंड हेयर लेफ्ट इज 1, राइट इज 5 एंड 12 विल बिकम लेफ्ट ऑफ 13 एंड 14 विल बिकम राइट ऑफ 13. सो नाउ इट इज परफेक्टली ओके आई थिंक, है ना. सो नाउ कम टू नेक्स्ट, वॉट वी आर गोइंग टू इंसर्ट, वी आर सपोज टू इंसर्ट 3 एंड 4. सो 3 एंड 4, नाउ इंसर्ट 3 एंड 4, सी वॉट विल हैपन. सो insert 3 and 4, so I'm inserting 3 and 4, insert 3 and 4, 3 or 4 कहां जाएंगे, 5 वाले नोड में एडजस्ट हो जाएंगे. so this will become what 10 and then 2 and here 13, here is what 12 and here is 14, same as it is and this 1 is as it is. नाउ 2 के बाद वाले 5 वाले नोड में क्या आ जाएगा, 3 और 4 भी साथ में आ जाएंगे, 3 4 एंड 5. सो नाउ अगेन व्हाट विल हैपन, यहां ओवरफ्लो हुआ. सो ओवरफ्लो के केस में क्या होगा, अगेन नोड स्प्लिटिंग. सो दिस नोड इज व्हाट ओवरफ्लो, ओवरफ्लो. तो यहां क्या होगा, नोड स्प्लिट. तो नोड आपको क्या करना होगा, स्प्लिट करना होगा. तो नोड स्प्लिट करेंगे, सो कम ओवर हियर, सो हाउ टू इंसर्ट दिस नोड, स्प्लिट दिस नोड. तो यहां 4 कहां एडजस्ट हो जाएगा, 4 विल मूव टू व्हाट, विद 2. सो नाउ दिस विल बिकम व्हाट 10 एंड हियर 2, 4. ओके एंड दिस साइड व्हाट, इट इज 12 ओनली एंड हियर 1 एंड 3 इज व्हाट हियर एंड 5 इज राइट ऑफ 4 एंड हियर इट इज 13, सो इट इज 12 एंड इट इज 14. सो नाउ आई थिंक इट इज परफेक्टली ओके. सो वाई, बिकॉज डिग्री इज गिवन एज वॉट 3, सो मैक्सिमम चिल्ड्रन कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम चिल्ड्रन आर 3 एंड वॉट मैक्सिमम नंबर ऑफ कीज आर वॉट 2. ऑब्जर्व केयरफुली हियर, ऑल द प्रॉपर्टीज आर सेटिस्फाइंग. ओके, रूट नोड के 2 चिल्ड्रन हैं. At any node, it is having maximum 3 children. Maximum means minimum 2 or 1, whatever, na. And also, maximum number of keys are what 2. So this is perfectly okay. Finally, we are at the end of this lecture, and hope that you are getting the concept of B-tree. And we saw the insertion means creation of what B-tree. How to insert the values and create the B-tree by using the balanced property, maximum childrens and maximum number of keys. And the basic steps. So if you are learning and liking the quality of this content, so then like, subscribe and share this channel with your learning community so that other will also get benefited by the same. Happy learning to all of you. Stay safe.